मल्लिका शेरावत जब एक फिल्म से हुई आउट तो उन्हें किया एक एक्ट्रेस ने रिप्लेस। रिचा चड्ढा हैज रिप्लेस्ड मल्लिका इन अ फिल्म। रिचा along with Kalki and Radhika Apte are locked for a women-oriented film और इस फिल्म का वर्किंग टाइटल फिलहाल इश्क अनसेंसर्ड रखा गया है। माय बॉलीवुड आपको एक्सक्लूसिवली बता रहा है that this chick flick is a story of 4 girls from 4 different cities, जिसमें अब तक रिचा चड्ढा, कल्की और राधिका आप्टे को फिलहाल फाइनलाइज किया गया है। इश्क अनसेंसर्ड में सबसे पहले मल्लिका शेरावत और शर्मन जोशी को कास्ट किया गया था, लेकिन बाद में बात नहीं बनी और मल्लिका और शर्मन बैक्ड आउट। अब मल्लिका वाले रोल के लिए रिचा चड्ढा को लॉक किया गया है। The other actor who backed out was City Life and Love Games fame पत्रलेखा। माय बॉलीवुड को सोर्सेस से खबर मिली है कि राधिका आप्टे has replaced her. Ishq Uncensored is all about love and emotion, and this casting surely looks fresh. For more update, subscribe to My Bollywood.